अमरीश पुरी साहब ने अपनी भारी भरकम आवाज और अपने डायलॉग की वजह से फिल्म इंडस्ट्री के अंदर अपनी जगह बनाई। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि फिल्म इंडस्ट्री बॉलीवुड के अंदर हीरो तो एक से एक हुए, लेकिन जब विलन की काउंटरिंग होती थी तो सबसे पहला नाम आता था अमरीश पुरी का। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अपने समय में अमरीश पुरी साहब ने अपनी आवाज और डायलॉग की वजह से मुंबई इंडस्ट्री के अंदर लोहा मनवाया। दोस्तों बताया यह जाता है कि जब फिल्म इंडस्ट्री के अंदर जब तक इनका बोलबाला था तो कोई छोटा मोटा विलन फिल्म को साइन नहीं किया करता था। और अमरीश पुरी साहब का एक डायलॉग बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था, जो डायलॉग था बगैम्बो